Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Bless your name, Lord. Bless your holy name. Bless your holy name. Bless your holy name. Praise you, Jesus of Nazareth. Praise you. Praise you. Worship you and adore you, Jesus. Glorify your name. Hallelujah. Glorify your name. Jesus of Nazareth, I glorify your name. I glorify your name, Lord. Hallelujah. Please let me know if the volume is okay. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, we bless your name. Lord, we magnify you. Lord, we glorify you. We exalt you, Jesus. Exalt you and praise you and magnify you. Bless you, Lord. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless your holy name. Bless your holy name. Bless your holy name, Jesus, Jesus of Nazareth. King Yahusha HaMashiach. King Yahusha HaMashiach. King Yahusha HaMashiach. Hallelujah. Thank you. Thank you. Hallelujah. आप लोग प्रार्थना करें, आप जितने अभी ऑनलाइन हैं, प्लीज प्रे एवरी वन ऑफ यू दैट द लॉर्ड विल स्पीक टू अस, दैट हिज स्पिरिट विल टॉक टू अस, दैट वी विल लर्न फ्रॉम द लॉर्ड, दैट वी विल डू शमा, वी विल हियर द लॉर्ड एंड ओबे द लॉर्ड. हालेलुया. लॉर्ड, वी आर योर बॉन्ड स्लेव्स. We will do Shema, Lord. We'll hear and we will obey your command, Lord God. We'll hear and we'll obey your command. Hallelujah. We give you praise, Yahusha HaMashiach. We give you praise. Give you praise, Yahusha HaMashiach. Give you praise. Give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus of Nazareth. Thank you, Lord Jesus of Nazareth. Thank you. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Yeshu, tu hai maha. तेरी जय, तेरी जय, तेरी जय. यीशु तू है महान. तेरी जय, तेरी जय, तेरी जय. तू जो आया मेरे जीवन में, तू जो आया मेरे जीवन में, लेके मुक्ति, लेके प्यार. यीशु तू है महान. तेरी जय, तेरी जय, तेरी जय. यीशु तू है महान. तेरी जय, तेरी जय, तेरी जय. मैं पाप में डूबा, ऐसा डूबा, ऐसा डूबा. मेरी आँख में आँसू सबने छोड़ा, सबने छोड़ा, पर तू आया.
मेरे जीवन में लेके मुक्ति, लेके प्यार, यीशु तू है महान। Lord, I bless your name. Lord, I exalt you for this time that you have granted us to come into your presence, Lord. And Lord, you are going to give us your precious word. You are going to give us the bread of life. You are going to give us more light in our inward part so that we see you more clearly, Lord, so that we are drawn closer to you more than we were before. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Yahusha HaMashiach. May your spirit speak to every heart. May your true word, ingrafted word, penetrate, Lord, the hearts and transform the hearts. May it not be only theology or hermeneutics or apologetics or human commentary on your word, but may it be, Lord, your very true word. The word that you spoke, the word that you gave to the apostles, the word that Father continues to speak from his throne. Let it be the same word, Lord. Hallelujah. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Jai Masih ki. Amen. Hallelujah. I greet you all in Jesus' wonderful name. And I hope that you all are doing very, very well. We had a tremendous time this early morning. For like 2 hours we worship the Lord and meditated on the word. तो एक परमेश्वर के वचन में से मैं आपसे एक मैसेज हिब्रूज 3 और 4 पे मैं पहले शेयर कर चुका हूँ, इब्रानियों 3:10-4 पे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, इब्रानियों 3:10 एक बड़ी अद्भुत बात बताती है। हिब्रूज 3:10 सेज दैट पीपल ऑफ इसराइल दे प्रोवोक्ड गॉड टू एंगर। इसराइली लोगों ने जब वो मरुभूमि में थे, देखिए एम्पलीफाइड वर्जन क्या कहता है। एम्पलीफाइड वर्जन सेज हिब्रूज 3:10 एंड सो आई वॉज प्रोवोक्ड, प्रोवोकिंग गॉड, परमेश्वर को क्रोध दिलाना, डिसप्लीज्ड एंड सोरली ग्रीव्ड, मैं अप्रसन्न हुआ और बहुत बुरी तरह से आघात मुझे मिला, प्रभु यहोवा कहता है। किनके द्वारा? इसराइलियों के द्वारा। तो उन्होंने परमेश्वर को क्रोध कैसे दिलाया, प्रवोक कैसे किया? प्रभु कहता है, दे ऑलवेज एर एंड आर लेड अस्ट्रे इन देयर हार्ट्स एंड दे हैव नॉट परसीव्ड रिकॉग्नाइज माई वेज एंड हैव बिकम प्रोग्रेसिवली बेटर एंड बेटर एंड मोर एक्सपेरिमेंटली एंड इंटीमेटली अक्वेंटेड विद देम। प्रभु कहता है, विद बिकॉज ऑफ देयर अनबिलीफ, आप पढ़ लीजिए ये वचन, अविश्वास के कारण इसराइलियों ने यहोवा को क्रोध दिलाया। आप पढ़िए गिनती की पुस्तक 13:13, गिनती की पुस्तक 14:14। उन लोगों ने जासूस भेजे कनान देश की सू लेने के लिए, सुधी लेने के लिए। प्रभु ने नहीं चाहा ये। अगर आप पढ़ेंगे नंबर्स 13 तो आपको लगता है जैसे प्रभु ने कहा जासूस भेजो, लेकिन आप पढ़िए ड्यूटरोनमी चैप्टर 1:30-31। मोसेस कहता है, तुमने मुझे ये आइडिया दिया कि हम पहले ना जाएं बल्कि अपने जाने से पहले जासूस भेजें। और मोसेस कहता है, मुझे ये आइडिया अच्छा लगा। मूसा कहता है, तुमने आके मुझे ये आइडिया दिया, तुम्हारे बुजुर्गों ने। और 12 लोग मुखिए चुने गए और 12 लोग गए और वो कदेश बर्निया से जाके देखते हैं कनान को। और कनान में कौन है? दानव है, बहुत बड़े बड़े लंबे कद के। और वो अपने आप को कैसे देखते हैं? टिड्डों के रूप में, ग्रास हॉपर। और उन्हें कैसे देखते हैं? दानवों के रूप में।
और नंबर्स गिनती 13-14 पढ़ें, कैटास्ट्रोफिक चैप्टर है ये। वो वापस लौटे और 12 लोगों में से 10 लोगों ने बुरी रिपोर्ट दी, बुरी खबर दी। उनके अंदर विश्वास नहीं था। उन्होंने उन बड़े बड़े दानवों को देखा, यहोवा को नहीं देखा। उनकी आंखें परिस्थितियों पे थी, दानवों पे थी, यहोवा पे नहीं थी। और वो बुरा समाचार लेकर आए। क्यों? उनके दिलों में अविश्वास था। आपको मालूम, अविश्वास, अनबिलीफ, अनबिलीफ की वजह से यहोवा को क्रोध आया। यहोवा उन्हें, इट वुड हैव बीन वॉक ओवर, दे वुड हैव जस्ट वॉक्ड ओवर एंड गॉड वुड हैव स्लेन द एनिमीज इफ दे बिलीव्ड। लेकिन उनके अंदर दिल में विश्वास नहीं था। बाइबल में इसे लिखा है, उनका दिल बुरा था। पोर्निया कार्दिया ग्रीक वर्ड है, लेकिन यहां पे अविश्वास के लिए, अनबिलीफ के लिए वर्ड है अपिस्टिस। विश्वास के लिए बाइबल में शब्द है पिस्टिस ग्रीक भाषा में, लेकिन हिब्रू वर्ड है इम्यूना, यूनानी शब्द है पिस्टिस विश्वास। आपको बोलो, विश्वास का असली मतलब क्या है ग्रीक में? विश्वास का मतलब है हो गया, बिकॉज ये पास्ट टेंस है। पिस्टिस हमेशा पास्ट टेंस में है, मतलब ये काम हो गया यीशु मसीह के नाम में, ये है इसका मतलब। लेकिन अगर अल्फा प्रिबिटिव आगे लग जाए, ग्रीक ग्रामर में अल्फा प्रिबिटिव किसी शब्द के आगे लग जाए तो वो शब्द नेगेटिव हो जाता है। ए पिस्टिस, अ पिस्टिस, अल्फा आगे लग गया, अविश्वास, अनबिलीफ। तो अनबिलीफ का मतलब क्या है? परमेश्वर को क्रोध दिलाना, यहोवा को क्रोध दिलाना। वो अविश्वास की वजह से उन्होंने यहोवा, आपको मालूम यहोवा प्रसन्न कैसे होता है? विश्वास के द्वारा। हिब्रूज 11:6, बिना विश्वास के यहोवा को प्रसन्न करना अनहोना है। और विश्वास के ना होने से, अविश्वास एक डीमन है, बदरू है। आज मैं आपको बहुत सारी बातें परमेश्वर के कलाम से सिखाऊंगा। आप पढ़िए रोमियो की पत्री 4 अध्याय उसका 8 वचन। रोमियो 4 अध्याय सुने कि, अब देखिए आप मार्क करते जाइए कि पंजाबी और हिंदी की ट्रांसलेशन में कितनी भयंकर कमियां हैं। जब आप ओरिजिनल हिब्रू ग्रीक में स्टडी करेंगे तभी आपको ये भेद पता लगेगा कि इन ट्रांसलेशंस में बहुत ब्लंडर मिस्टेक्स हैं। यहाँ पे लिखा है रोमन्स चैप्टर नंबर 4:18, सुने क्या लिखा है, रोमियो 4:18। यहाँ पे लिखा है, देयरफोर इनहेरिटिंग द प्रॉमिस इज द आउटकम ऑफ फेथ एंड डिपेंड्स एंटायरली ऑन फेथ इन ऑर्डर दैट इट माइट बी गिवन एज एन एक्ट ऑफ ग्रेस अनमेरिटेड फेवर टू मेक इट स्टेबल एंड वैलिड एंड गारंटीड टू ऑल दैट हिज डिसेंडेंट्स नॉट ओनली द डेविटीज एंड एडहेरेंट्स ऑफ द लॉ बट ऑल्सो दोज हु शेयर द फेथ ऑफ इब्राहिम। ये 16 वचन पढ़ रहा हूँ, मैं 18 वचन पढ़ूंगा आपके लिए। 18 वचन देखें, रोमियो 4:18। फॉर इब्राहिम ह्यूमन रीजन फॉर होप बींग गॉन होप इन फेथ होप इन फेथ ही शुड बिकम द फादर ऑफ मैनी नेशंस ही हैड बीन गिवन अ प्रोमिस सो नंबरलेस शैल बी योर सीड एंड इब्राहिम स्टेगर्ड नॉट इन फेथ। इब्राहिम ने जो वर्ड है यहाँ पे इंग्लिश में ओरिजिनल किंग जेम्स में, ही स्टैगर्ड नॉट इन फेथ, पंजाबी में लिखा है, निराशा विच आस नाल उसने प्रतीत कीती भई उस वाक अनुसार की तेरी अंश्यों होवेगी और भालिया कौमा का पिता होवेगा। तो जो ओरिजिनल वर्ड है वो हिंदी में भी ट्रांसलेट नहीं किया गया और पंजाबी में भी ट्रांसलेट नहीं किया गया। ओरिजिनल वर्ड है इब्राहिम स्टैगर्ड नॉट इन फेथ। जो हिब्रू वर्ड है स्टैगर्ड के लिए वो है अनबिलीफ, एपिस्टिस। इब्राहिम के अंदर अविश्वास नहीं था। वो 100 वर्ष का था, उसकी बीवी 90 वर्ष की थी और वो बांझ थी और इब्राहिम के जिस्म में औलाद पैदा करने की कुव्वत नहीं थी। ही बिलीव्ड इन गॉड, यहोवा पे विश्वास किया और उसने, ही स्टैगर्ड नॉट इन फेथ, फेथ के लिए वर्ड है पिस्टिस और स्टैगर्ड नॉट के लिए वर्ड है डिया करीनो,
सुने ध्यान से, अब्राहम स्टैगर नहीं किया, ही डिड नॉट स्टैगर इन पिस्टिस, विश्वास में। डिया करीनो पिस्टिस ग्रीक वर्ड है, डिया करीनो का मतलब होता है स्टैगर करना, डामाडोल होना। अब्राहम विश्वास में डामाडोल नहीं हुआ, और ये ग्रीक वर्ड है डिया करीनो। सो डिया करीनो का मतलब है स्टैगर, और स्टैगर मतलब डिया करीनो, स्टैगर का मतलब है अनबिलीफ, एपिस्टिस अविश्वास, एपिस्टिस का मतलब है प्रोवोकिंग गॉड टू एंगर, यहोवा को क्रोध दिलाना। तो इक्वेशन देखें क्या बन रही है, डिया करीनो स्टैगर करना इज इक्वल टू अपिस्टिस अविश्वास इज इक्वल टू प्रोवोकिंग गॉड टू एंगर। नो फेथ, कोई विश्वास नहीं। आपको मालूम डिया करीनो जो वर्ड है बड़ा पावरफुल ग्रीक वर्ड है, डिया करीनो दो वर्ड है, डिया का मतलब होता है इट्स अ प्रीफिक्स, जैसे प्रीफिक्स और सफिक्स लगते हैं वर्ड के आगे, ये डिया जो है प्रीफिक्स है। करीनो का मतलब होता है जज, करीनो जो करीना वर्ड है, करीना, करीना का मतलब होता है जज करना, ग्रीक वर्ड है करीना एंड करीनो, करीनो मीन्स जज करना, समझ रहे, न्याय करना। हमें कोई बिजनेस नहीं है किसी को जज करने का, ये सुनते हैं ना आप, लोग कोट करते हैं अक्सर, जज मत करो, मत्ती 7:1, न्याय मत करो नहीं तो तुम्हारा न्याय होगा, दोष मत लगाओ नहीं तो तुम्हारे पे दोष लगा। आज मैं आपको सिखाऊंगा असली शिक्षा है क्या ये। तो करीनो का मतलब है हम किसी को अनराइचियसली जज नहीं कर सकते। लेकिन पढ़िए यूहन्ना 7:24, पढ़िए जल्दी से, यूहन्ना रचित सुसमाचार 7 अध्याय और उसका 24 वचन, सुनिए क्या लिखा है यूहन्ना 7:24 में। यूहन्ना रचित सुसमाचार 7:24 मैं आपके लिए पढ़ता हूं। मुंह देखा न्याय ना करो परंतु ठीक ठीक न्याय करो, मुंह देखा न्याय ना करो परंतु ठीक ठीक न्याय, न्याय करने के लिए कह रहा प्रभु का कलाम, लेकिन प्रभु का कलाम कह रहा है हिंदी में, पंजाबी में पढ़ता हूँ उसमें क्या लिखा है, यहाँ लिखा है विखावे के अनुसार न्याय ना करो परंतु सच्चा न्याय करो, जज राइचियसली। जॉन 7:24 इंग्लिश में पढ़ता हूँ मैं आपको, अलग अलग वर्जन, हिब्रू ग्रीक लेटर्स बताता हूँ, इटमोलॉजिकल स्टडी, जूश परस्पेक्टिव, ग्रीक परस्पेक्टिव, सब चीज़ें हम अध्ययन करते हैं, सो दैट वी हैव द होल पिक्चर, होल पिक्चर, होल काउंसिल ऑफ गॉड। हालेलुया। यहाँ पे लिखा है बी ऑनेस्ट इन योर जजमेंट एंड डू नॉट डिसाइड एट अ ग्लांस सुपरफिशली बाय द अपीयरेंस, दैट्स द करेक्ट वर्ड, डोंट जज सुपरफिशली बाय सीइंग विद योर आईज, बाय लुकिंग एट समवन्स अपीयरेंस, बट जज फेयरली एंड राइचियसली। God has called us to make judgment, but He has called us to make judgment in righteousness. He has called us to make judgment in truth. He has called us to make judgment in light. He has called us to make correct godly judgment. John 7:24 पढ़ लीजिए, 25 भी पढ़ लीजिए, लिखा है outward appearance के अनुसार आपने जज नहीं करना है। हर कोई जंप कहाँ करता है, यदि कोई बात आप करते हो किसी प्रीचर की गलत डॉक्ट्रिन के बारे में, किसी प्रीचर के गलत जीवन शैली के विषय में, वो लोग गलत प्रचार करते हैं, जीवन शैली गलत है, गलत शिक्षा देते हैं, कलाम को ट्विस्ट करके, जैसे फॉर एग्जांपल प्रॉस्पेरिटी की फॉल्स टीचिंग देते हैं, प्रॉस्पेरिटी है कलाम में, इस कलाम में प्रॉस्पेरिटी है, गॉड प्रॉस्पर्स हिज पीपल, लोग अपने लोगों को संपन्न करता है, लेकिन दे ब्लो इट आउट ऑफ प्रोपोर्शन, और वो प्रॉस्पेरिटी को ऐसे प्रेजेंट करते हैं जैसे लॉटो लॉटरी होती है, आप $91 सो करें तो साम 91 की ब्लेसिंग मिल जाएगी, 103 pounds सो करें तो साम 103 की आपको ब्लेसिंग मिल जाएगी, दे सेल ब्लेसिंग, यू हैव टू बिकम डायमंड पार्टनर, यू गिव यू नो 300-400 pounds बिकम गोल्डन पार्टनर, 500-600 pounds दे के आप डायमंड पार्टनर, ये कलाम की शिक्षा नहीं है।
आपको परखना है क्या कलाम कहता है क्या कलाम नहीं कहता है। वचन मत्ती 7:1 में लिखा है, जज नॉट अनलेस ई बी जज्ड। अब इसको हम ध्यान से देखेंगे कि इसका मतलब क्या है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ग्रामर देख लीजिए, इंग्लिश ग्रामर और ग्रीक ग्रामर दोनों का एक फंडामेंटल रूल है। जब कोई सेंटेंस वर्ब से शुरू होता है, जैसे जज नॉट, वर्ब आ गया पहले, कोई भी सेंटेंस वर्ब से शुरू होगा ये एक्शन को दिखाता है, दैट देयर इज ए ग्रेट एक्शन, देयर इज एन अंडरस्टूड सब्जेक्ट, जिसका मतलब जिस चीज को फ्रंट पे रख के वर्ब के तौर पे यूज किया गया है, सारे सेंटेंस का एम्फेसिस वही है, डू नॉट जज। लेकिन प्रभु क्या कहता, बट प्रनाउंस राइचियस जजमेंट, तुम जज करोगे, कहा प्रभु ने, लेकिन राइचियसनेस में, ट्रूथ में, प्योरिटी में, ऑनेस्टी में, इंटेग्रिटी में आपको जज करना है, जजमेंट करना है। एंड यू हैव टू मेक द जजमेंट ऑफ गॉड व्हेन यू जज। जब आप जज करते हो, पॉसिबिलिटी है आप अपनी ओपिनियन इंसर्ट करोगे, आप कैसा फील करते हो उसके विषय में, आप क्या सोचते हो, आपकी इंटेलेक्ट आपको क्या कहती है, या आपका तजर्बा आपको क्या सजेस्ट करता है, आप इनके आधार पे लोगों की जजमेंट करोगे, अपने तजर्बे के अनुसार पे, या कलाम की जो आपने अपनी इंटरप्रिटेशन बनाई है उसके लिहाज पे, या जिनों से रब्बी से आपने कलाम सीखा है उसके अनुसार, तो आप बायस हो जाओगे। तो प्रभु कहता है, डोंट जज योर ओन ओपिनियन, बट जज अकॉर्डिंग टू द लाइट। ये है लाइट, ये है राइचियसनेस का स्टैंडर्ड, ये है होलीनेस प्योरिटी का स्टैंडर्ड। इसके गज से, पैरामीटर में आपको नापना है और जजमेंट करनी है, डियाक्रिनो जजमेंट। और मैंने आपको बताया डियाक्रिनो का मतलब है जजमेंट, और मैंने बताया स्टैगर जो वर्ड है वो है डियाक्रिनो, स्टैगर अनबिलीफ वर्ड है अपिस्टिस, अनबिलीफ का मतलब है प्रोवोकिंग गॉड टू एंगर। तो ये सब चीजें आपस में मिली हैं। डियाक्रिनो का मतलब इज इक्वल टू अनबिलीफ, इज इक्वल टू प्रोवोकिंग गॉड टू एंगर, परमेश्वर को क्रोध दिलाना। डियाक्रिनो इज स्टैगरिंग, इब्राहिम डामाडोल नहीं हुआ, स्टैगर नहीं किया परमेश्वर के प्रोमिसेस के ऊपर। सो डियाक्रिनो इज स्टैगरिंग, इज इक्वल टू प्रोवोकिंग गॉड टू एंगर, इज इक्वल टू अनबिलीफ, इज इक्वल टू जजमेंट। समझ रहे हैं आप? तो प्रभु कह रहा है आपको जज करना है, लेकिन स्टैंडर्ड क्या है आपका, कलाम, इसके अनुसार जज करना है। हालेलुया। आपको मालूम आपका जीवन ज्योति में है, आप ज्योति में चल रहे हो, आपके लेफ्ट और राइट लोग अंधेरे में चल रहे हैं, आपकी रोशनी उन लोगों पे पड़ रही है और उनका नंगापन प्रकट हो रहा है और उन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, वो कह रहे हैं आप मुझे जज कर रहे हो, लेकिन आप जज नहीं कर रहे हो। मेरी गाड़ी के आगे लाइट लगी हुई है, बड़े जबरदस्त बीम है लाइट के, एलईडी लाइट्स हैं, मैं गाड़ी अंधेरे में चला रहा हूँ, वहाँ पे कुछ लोग नंगे बैठे हैं, वो चिल्लाने लगते हैं क्योंकि मेरी गाड़ी की रोशनी उन्हें एक्सपोज कर रही है। समझ रहे हैं मेरी बात? अब मैं आपको एक बहुत खास चीज दिखाने जा रहा हूं, मत्ती रची सु सॉरी मरकुस में आइए, पहले मरकुस रची सुसमाचार 11:23 बहुत फेमस स्क्रिप्चर है। मरकुस 11:23 में खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं, क्या कहते हैं, अगर तू इस पहाड़ से कहे कि उखड़ जा और समुंदर में गिर जा, और तू अपने दिल में विश्वास करे और संदेह ना करे, बल्कि ये विश्वास करे कि जो तू कह रहा है तेरे लिए हो गया, तो तेरे लिए ऐसा ही हो जाएगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूं इसके पीछे भेद क्या है, कैसे लोग परमेश्वर के कलाम को तोड़ते और मरोड़ते हैं, कैसे प्रचारक लोग परमेश्वर के कलाम का गलत अर्थ बताते हैं, क्योंकि वो इस कलाम को जानते नहीं हैं, इसका अध्ययन नहीं करते, हिब्रू ग्रीक लैटिन ओरिजिनल टेक्स्ट में जाके ओरिजिनल पांडुलिपियां पढ़ते नहीं हैं, ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट का अध्ययन नहीं करते हैं, इसलिए नीम हकीम खतराए जान हो जाता है। तो अब देखें यहां पे प्रभु कहते हैं, स्पीक टू दिस माउंटेन, इस पहाड़ से कह। तो माउंटेन का मतलब क्या है, और पहाड़ को कह उखड़ जा और समुंदर के अंदर गिर जा, ये गिरना क्या है? आपको मालूम पहाड़ किसे कहा जाता था उस समय, यीशु मसीह के समय में? पहाड़ का मतलब होता है कैपिटल सिटी ऑफ अ कंट्री,
जैसे हमारे देश की राजधानी दिल्ली है और दिल्ली में हमारे देश की सरकार बैठती है, ये हमारे देश का पहाड़ है, जहाँ पे गवर्नमेंट बैठती है, अथॉरिटी बैठती है, जहाँ पे पावर होती है, पावर हाउस होता है, जहाँ पे लेजिस्लेशन पास होती है, जहाँ जुडिशरी होती है, जहाँ पे न्यायपालिका है, जहाँ पे न्यायपालिका को एग्जीक्यूट करने की पावर है, जहाँ पे मिलिट्री पावर है, डिफेंस की पावर है, जहाँ पे पॉलिटिकल अरीनाज हैं, पॉलिटिकल कॉरिडोर्स हैं, उसे उस शहर को कहा जाता है पहाड़। हालेलुया। आपको मालूम बेबलोन को बाइबल में कहा गया, बाबुल को कहा गया घमंडी पहाड़, घमंड से भरा हुआ पहाड़। बेबलोन की कैपिटल को कहा गया, बाबुल की नगरी को जो बाबुल की कैपिटल है उसे कलाम में कहा गया प्राउड माउंटेन, घमंडी पहाड़। तो प्रभु क्या कहता है कि तू घमंडी पहाड़ है, लेकिन मैं तुझे जलता हुआ पहाड़ बनाऊंगा। जिर्मिया के वसीले नबूवत आई, यू आर ए प्राउड माउंटेन, आई विल मेक यू अ बर्निंग माउंटेन, मैं तुझे जलता हुआ पहाड़ बना दूंगा। और यह भविष्यवाणी कहां पूरी होती है? प्रकाशित वाक्य 8 अध्याय, प्रकाशित वाक्य 18 अध्याय में यरूशलम, प्रकाशित 8 और प्रकाशित वाक्य 18 में बेबलोन, बाबुल की नगरी, वो क्या है? वेश्याओं की माता है, मदर ऑफ ऑल हार्लट्स। ये बाबुल की नगरी गढ़ है जहाँ पे दुनिया की सारी बुराई, दुनिया का सारा अधर्म, दुनिया की सारी शैतानी पूजा पद्धतियाँ, सारी मूर्ति पूजा कहाँ शुरू हुई है? बाबुल में शुरू हुई है, जहाँ पे वो बाबुल का बुर्ज बना रहे थे। वहाँ पे बालों की पूजा, अशेरा की पूजा और अशेरा का बेटा तमूज की पूजा, निमरोद, सेमरामिस और तमूज की पूजा, ये शैतानी पूजा पद्धतियां बाबुल से निकली हैं। बाबुल माता है हर तरह की गंदगी की, बाबुल की नगरी राजधानी है और बाबुल एक घमंडी पहाड़ है। यहोवा कहता है तू आग से जलता हुआ पहाड़ होगा। और प्रकाशित वाक्य 8 और 18 में बाबुल के जलते पहाड़ को यहोवा कहां फेंक रहा है? समुन्दर के अंदर फेंक रहा है। अगर आपने मरकुस 11 अध्याय समझना है, यीशु मसीह कहते हैं पहाड़ से कह उखड़ जा, समुद्र में गिर जा। आपको मालूम बाइबल में, ये जो हमारे पास बाइबल है, असली जो स्क्रिप्ट है जिसे हम टेक्स्टस रिसेप्टस कहते हैं, ओरिजिनल टेक्स्ट, उसके अंदर चैप्टर नहीं है, डिवीजन नहीं चैप्टर की। एक जैसे अय्यूब की किताब पूरी एक किताब चल रही है, उसके अंदर कोई अध्याय नहीं है। ये अध्याय बाद में 2nd-3rd century में बनाए गए हैं, ये सब एक फ्लो में चलती है एक पुस्तक। तो अगर आपने 11 अध्याय समझना है मरकुस का, तो 10 अध्याय में जाइए। 10 अध्याय में क्या हो रहा है भाई और बहनों? 10 अध्याय में खुदावंद यीशु मसीह यरूशलम से नीचे उतर रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह एक शहर के पास आते हैं, कस्बे के पास, उसका नाम है बेथफेग, बेथफाजे कहते हैं हिब्रू में, बेथफाजे। फाजे का मतलब होता है इंजीर, फिग इंजीर, और बेथ का मतलब होता है घर। ये जो गांव है, इस गांव का नाम है इंजीरों का घर। यहाँ पे बहुत से ऑर्चर्ड हैं इंजीरों के, इंजीरों के बड़े बड़े बाग हैं। ये टाउन मशहूर था इंजीरों के लिए। अब खुदावंद यीशु मसीह सुबह सुबह निकल रहे हैं और खुदावंद यीशु मसीह को भूख लगती है। आई डोंट नो वेदर ही डिडंट हैव ब्रेकफास्ट, मे बी ही वाज इन बेथनी, लाजर मार्था मरियम के घर में उसने नाश्ता नहीं किया, उसे भूख लगी। और खुदावंद यीशु मसीह देखते हैं बाग हैं अंजीरों के, वो एक अंजीर के वृक्ष को देखते हैं, वो पत्तों से भरा हुआ है। खुदावंद यीशु मसीह उसके पास जाते हैं फल की आशा रख के। लेकिन अगर आप वहाँ पे पढ़ेंगे, वहाँ पे एक और कॉन्ट्राडिक्टी स्टेटमेंट लिखी है, वहाँ पे ये भी लिखा है कि ये अभी अंजीरों की ऋतु नहीं थी। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उसके पास जाते हैं, आपको मालूम क्यों? इंजीर का दरख्त ऐसा विचित्र दरख्त है, इसको पहले फल लगता है, ठूंठ निकलती फल लगता है, तो उसके बाद में पत्ते आते हैं। अगर पत्ते बहुत हों तो इसका मतलब फल बहुत ज़्यादा है। ये वृक्ष यीशु मसीह को इंडिकेशन दे रहा है कि मैं फलों से लदा हुआ हूँ। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जब इसके पास जाते हैं तो फल नहीं मिलता। आपके पास खुदावंद यीशु मसीह फल खाने आते हैं, आपके वरदान खाने नहीं आते। फल आप पैदा करते हो, वरदान तो वो देता है आपको ऊपर से। फलों की शिक्षा नहीं है मसीहत में, वरदानों के ऊपर कितना वजन है।
जबकि सबसे बड़ा वरदान आपको मालूम कौन है? कुरिंथियों की पत्री में प्रेरित पौलुस कहता है, द अनस्पीकेबल गिफ्ट ऑफ ग्लोरी, महिमा का, जलाल का सबसे बड़ा वरदान खुद खुदावंद यीशु मसीह है। आप उसके पीछे नहीं भाग रहे। हाथी के पाँव में सबका पाँव होता है। अगर आपको वो वरदान मिल गया, आपको नबूवत का भी मिल गया, चंगाई का भी मिल गया, आपको भविष्यवाणी का भी मिल गया, आपको भेद की बातें जानने का, विश्वास के शब्द बोलने, आप वरदानों की ओर ललक क्यों होती है? क्योंकि आप अपनी मिनिस्ट्री बिल्ड करना चाहते हो ताकि आप चमकें, लोग जाने, वाह वाह हो। फल आपको पैदा करना है, फल। यीशु मसीह फल खाने आता है। पिता की ये मर्जी है कि तुम बहुत सा फल लाओ। फलों के ऊपर शिक्षा नहीं है मसीहत में, क्योंकि फल पता कैसे पैदा होता है? पवित्र और धर्मी जीवन के द्वारा। जब आप पवित्रता ही और धार्मिकता से यीशु, प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड। अगर आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, तो मुझे मैसेज करें। हालेलुया, प्लीज मैसेज मी अगर आपको सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है। हालेलुया, प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड। प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड, हालेलुया। सभी आ जाइए, मैं कंटिन्यू करता हूँ। मुझे रूफ टॉप पे आना पड़ा है, इंटरनेट डाइज डाउन। आई थिंक आई विल प्लेटिनम कनेक्शन सो दैट द इंटरनेट डजंट डाई ऑन मी। हालेलुया। तो सुनिए ध्यान से, मैं आपको क्या कह रहा था। अगर आपने समझना है मत्ती 11:23, तो आप अगर आपने समझना मरकुस 11:10, तो मरकुस 10 में जाना पड़ेगा। मरकुस 10 में क्या है? यीशु मसीह फल की आशा रख के एक वृक्ष के पास जाते हैं। वो वृक्ष क्या कर रहा है? सुनिए ध्यान से, क्या कर रहा है वो ट्री? केवल पत्ते दिखा रहा है, केवल पत्ते। आ रहा है अभी इंटरनेट? आपको सुनाई दे रहा है? प्लीज लेट मी नो। ओके, आपको मेरी आवाज आ रही है ना? अगर वीडियो नहीं भी आ रहा तो यू डोंट हैव टू सी मी ओवर एंड ओवर अगेन, बट यू हैव टू हियर मी बिकॉज आई एम स्पीकिंग गॉड्स प्रेशियस वर्ड। हालेलुया। सुनाई दे रहा आपको? तो मैं कंटिन्यू करूं, प्लीज लेट मी नो, मुझे बताएं आपको सुनाई दे रहा है। यू कैन हियर मी? हालेलुया। सुनिए, चैप्टर 10 में खुदावंद यीशु मसीह फल की आशा रख के जाते हैं। अब ये नहीं कि यीशु मसीह को मालूम नहीं है, ही नोज एवरीथिंग। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट गॉड जीसस राइट नाउ, आई एम टॉकिंग अबाउट मैन जीसस। भूख गॉड जीसस को नहीं लगी है, भूख मैन जीसस को लगी है। ही इज बोथ गॉड एंड मैन। इट इज दैट देयर हैज नेवर बीन अ मैन हु वाज फुली गॉड एंड फुली मैन, बट नॉट मैन लाइक अस, बोर्न ऑफ मैन्स जिनोम, बट ही इज बोर्न ऑफ गॉड्स जिनोम। द DNA ऑफ Almighty Yahuwah came into the womb of Virgin Mary। तो यीशु मसीह फल की आशा रख के जाते हैं, लेकिन मिलता क्या है? पत्ते मिलते हैं, आउटर अपीरेंस मिलती है। हमने पढ़ा कलाम में, आपको जज करना है, 7 अध्याय यूहन्ना रचित सुसमाचार 24 वचन, यू हैव टू जज, यू विल मेक जजमेंट, बट डू नॉट मेक योर जजमेंट बेस्ड अपॉन आउटर अपीरेंस। अरे देखने को कितना हैंडसम लग रहा है, कितनी गॉर्जियस है यार, कितना प्रिटी है, डोंट मेक योर जजमेंट बेस्ड ऑन दैट। मेक योर जजमेंट बेस्ड ऑन राइचियसनेस। टेक द पैरामीटर ऑफ राइचियसनेस, टेक द पैरामीटर ऑफ गॉड्स इंटेग्रिटी, गॉड्स ट्रूथ, गॉड्स लाइट एंड मेक जजमेंट। तो यीशु मसीह फल की आशा रख के जाते हैं, लेकिन पत्ते मिलते हैं, पत्ते मिलते हैं। यीशु मसीह को पत्तों से नफरत है दिखावे के। सबसे पहले आपको मालूम इंजीर के पत्तों का जिक्र कहाँ आया बाइबल में? इसे हम कहते हैं लॉ ऑफ फर्स्ट मेंशन। अगर कलाम को आपने समझना है, किसी शब्द को आप बाइबल में ढूंढें, सबसे पहली बार वो शब्द कहाँ यूज हुआ, इट विल गिव यू सो मच लाइट। सबसे पहली बार इंजीर के पत्तों का इस्तेमाल किया आदम और हवा ने अपने नंगेपन को ढांकने के लिए। इंजीर के पत्ते
इंसान की कोशिश को दिखाते हैं। इंसान परमेश्वर के आगे अपने आप को धर्मी बनाना चाहता है, अपने पंथ के द्वारा, अपनी डिनोमिनेशन के द्वारा, अपनी डॉक्ट्रिन के द्वारा, अपने धर्म के द्वारा परमेश्वर के सामने अपने आप को धर्मी बनाना चाहता है। लेकिन इंसान के सारे भले काम, अच्छे अच्छे दान पुण्य के काम परमेश्वर के सन्मुख गले सड़े चिथड़ों की तरह हैं। सभी भटक गए हैं, सभी अनराइचस हैं, एक भी धर्मी नहीं है, कोई भी प्रभु के पथ पे नहीं चल रहा, किसी भी मनुष्य में खराई नहीं है, किसी भी मनुष्य में पवित्रता ही नहीं है। मसीह के बगैर, यीशु मसीह के बगैर मनुष्य की कोई आशा नहीं है। देयर इज नो होप फॉर मैनकाइंड, ऑल आर परवर्ट, ऑल आर फॉलन। There is a golden divine standard of God and everybody has already fallen short of. Nobody can live up to the glorious standard of the Almighty. So Jesus is cursing that facade. वो पत्ते जो अपना नंगापन ढापते हैं, यीशु मसीह ने उस ट्री को कर्स किया और वचन में लिखा वो जड़ से सूख गया। और आपको मालूम वचन में क्या लिखा हुआ था? वचन में लिखा हुआ था, यहाँ पे मेन करेक्टर है पतरस। पतरस की बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। 10th chapter में अगर आप पढ़ेंगे मरकुस 10 में, पतरस एक मेन करेक्टर है। पतरस असल में यीशु मसीह को करेक्ट करना चाह रहा है, यीशु मसीह को रिब्यूक कर रहा है पतरस। क्यों? आप पढ़िए ड्यूटरोनमी व्यवस्था विवरण 20 अध्याय, उसका 19 और 20 वचन। व्यवस्था विवरण 20 अध्याय 19 और 20, ड्यूटरोनमी 20:19-20, परमेश्वर की व्यवस्था में ये लिखा था, यू कैन नॉट किल अ ट्री, किसी वृक्ष को आप मार नहीं सकते, किसी वृक्ष को आप काट नहीं सकते। जीसस किल्ड अ ट्री। पीटर यीशु मसीह को रिब्यूक कर रहा है, यू ब्रोक द लॉ, कि तूने ट्री को मार डाला, तूने प्रभु परमेश्वर की व्यवस्था को तोड़ दिया। हालेलुया। पतरस क्या कह रहा है? प्रभु को बता रहा है कि व्यवस्था विवरण 20:19-20 में लिखा है, यू कैन नॉट किल अ ट्री, यू कैन नॉट कट अ ट्री फ्रॉम द रूट्स, यू कैन डिस्ट्रॉय अ ट्री। ये परमेश्वर की व्यवस्था है। तो पतरस यीशु मसीह को ड्यूटरोनमी व्यवस्था विवरण 20:19 और 20 तो बता रहा है, लेकिन भूल गया है लेवी व्यवस्था 19 अध्याय में क्या लिखा है। अब सुनिए, लेवी व्यवस्था 19 अध्याय में प्रभु ने क्या दिया। प्रभु ने लेवी व्यवस्था 19 अध्याय में ये कहा कि अगर कोई वृक्ष 5 साल से खड़ा है और 5 सालों में उसने फल पैदा नहीं किया, तो कुहाड़ी लेके उसकी जड़ों को काट डाल। 5 ईयर्स से कंसिस्टेंटली अगर किसी ने, आपको मालूम फाइव इज अ नंबर ऑफ ग्रेस, ग्रेस खत्म हो गई, अनुग्रह खत्म हो गया। भाई 5 साल से तूने फल नहीं दिया, 5 साल से तू जमीन को कब्जा करके बैठा है, 5 साल से तू पृथ्वी के न्यूट्रिएंट खा रहा है और एक माली तेरी देखभाल कर रहा, पर तूने फल पैदा नहीं किया। यही बात यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहता है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहता, हाय तुम्हारे ऊपर फरीसियो, सदूकियो, यू ब्रूड्स ऑफ वाइपर, सांप के बच्चों, सपोलो, तुम्हें किसने बताया परमेश्वर के दंड से बचने के लिए? कुहाड़ा जड़ के ऊपर रखा गया है, जो फल नहीं ला रहा वो काट दिया जाएगा। टाइम इज अबाउट नाउ। प्रभु फल देखने आ रहा आपके जीवन में। प्रभु को बाहर से मत दिखाइए आप कितने चिकने चुपड़े हैं, कितने गॉर्जियस हैं, प्रिटी हैं, सुंदर हैं, कितना ज्ञान है, इधर नॉलेज है आपको, ये मत दिखाइए। अपने गाड़ियां बंगले ये मत दिखाइए, कितनी प्रॉस्पेरिटी आपके पास, फल देखने आ रहा है वो। डू यू हैव द फ्रूट? यीशु मसीह ने ट्री को कर्स किया क्योंकि ट्री के पास फ्रूट नहीं है। यीशु मसीह ने ट्री को इसलिए कर्स किया क्योंकि ट्री दिखावा कर रहा है कि मेरे पास बहुत फल है, लेकिन है नहीं इसके पास। ट्री यीशु मसीह को बता रहा है, मैं वही अदन के बाग का दरख्त हूँ जिसके पत्तों को आदम हवा ने इस्तेमाल किया है यहोवा के आगे अपने आप को धर्मी ठहराने के लिए। मनुष्य की हर एक कोशिश यतन परमेश्वर के आगे अपने आप को धर्मी ठहराने का क्रूस के बाहर व्यर्थ है। क्रूस के बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। कितने बड़े इंटेलिजेंट बन जाएं, कितनी दौलत कमा लें, कितने बड़े इन्वेंशन दुनिया में कर लें, कितना बड़ा नाम कर लें, क्रूस के बाहर जीवन नहीं। क्रूस के आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। जगत को कमा लेंगे आप, पर अपनी जान की हानि करेंगे, यहोवा आपको मूर्ख कहेगा। क्रूस जीवन है, क्रूस का लहू
अनंत अमोघ अनन्य जीवन है। क्रूस के पास आया मूर्ख अरिस्टोटल सोक्रेटस प्लेटो से ज़्यादा बुद्धिमान है। क्रूस के पास आया एक मेरे जैसा मूर्ख मूड इंसान आइंस्टाइन से ज़्यादा बुद्धिमान है। क्रूस मेरी शोभा है, यीशु मसीह का क्रूस जगत के लिए मूर्खता है, पर हम उद्धार पाने वालों के लिए इट इज द पावर ऑफ गॉड। क्रूस की गाथा। तो क्रूस के पास रहिए, उसकी पसली से वहां से सोता बहा है, पानी और खून बाहर निकला है, जहां से वो दुल्हन को सजा रहा है, पसली से हालेलुया दुल्हन तैयार की, तो कुहाड़ा रखा हुआ है। आपको मालूम यीशु मसीह क्या कहता है? यीशु मसीह को पतरस क्या कहता है मरकुस 10 में, जो कुंजी है वहां पे, ग्रीक वर्ड है यूडे, यूडे EUDO ग्रीक वर्ड है, जिसको पैराफ्रेज किया गया यूडे। यूडे का मतलब देख प्रभु, देख। और आपको मालूम ये क्या है? इट इज अ क्राई ऑफ एक्सक्लेमेशन। पत्रस बड़ी हैरानी से विचित्र, इट्स अ क्राई ऑफ एक्सक्लेमेशन इन ग्रीक ग्रामर। पीटर इज क्राइंग एंड से लॉर्ड लुक एट द ट्री। पीटर यीशु मसीह को जज कर रहा है, पत्रस यीशु मसीह कह रहा है बिहोल्ड द ट्री यू कर्स्ड इज, व्हाट डिड यू डू जीसस, तूने क्या किया? दरख्त को तूने कर्ज कर दिया, तूने परमेश्वर की व्यवस्था तोड़ दी। व्यवस्था विवरण 20 के 19-20 में लिखा है कि तू ट्री को किल नहीं कर सकता, लेकिन उसने ये नहीं पढ़ा 19 अध्याय लेवी व्यवस्था में कि जो फल नहीं लाएगी वो काट दी जाएगी, जो डाली भी फल नहीं लाती वो काट दी जाती है, आग में झोंक दी जाती है, जो फल लाती वो छांटी जाती है, तराशी जाती है ताकि वो और फल लेकर आए। हालेलुया। तो सुनिए, हालेलुया, प्रभु यीशु क्या कहते हैं? प्रभु यीशु कहते हैं, जीसस सेज हैव फेथ इन गॉड। ओरिजिनल वर्ड हैव फेथ ऑफ गॉड, हैव गॉड काइंड फेथ। और क्या कहते हैं? आई एम दैट गॉड, हैव फेथ इन मी, आई एम गॉड। और क्या कहते हैं? इफ यू से टू दिस माउंटेन, माउंटेन क्या है? माउंटेन का मतलब होता है मेट्रोपॉलिटन सिटी, माउंटेन का मतलब होता है कैपिटल सिटी, माउंटेन का मतलब होता है वो शहर जहां पे सरकार बैठती है, माउंटेन का, ओ तू चुप नहीं कर दे, माउंटेन का मतलब होता है वो पहाड़ जहां पे गवर्नमेंट बैठती है, जहां हुकूमत बैठती है, जहां इख्तियार बैठता है, जैसे हमारे देश की कैपिटल दिल्ली में, जहां प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट गवर्नमेंट बैठती है, लोअर हाउस अपर हाउस बैठता है, जहां पे मिलिट्री की पावर है, पॉलिटिकल पावर है, जहां पे इकोनॉमिक पावर है, जहां पे हमारे देश का, ओए न्याणे हो चलो थले जाओ, जहां पे हमारे देश की ताकत बैठती है। हालेलुया। वो है माउंटेन। अब पत्रस के अंदर एक माउंटेन है, इट इज द माउंटेन ऑफ प्राइड। He is judging Jesus, but he is not judging Jesus according to the light of God's word. He is judging only on one scripture. He doesn't know the other scripture. तो self का pride है Peter के अंदर, pride of self. तो प्रभु कहते हैं ये pride Babylon है, ये घमंड है बाबुल, pride. आपको मालूम बाबुल किस चीज पे बना था? बाबुल जब बना रहे थे 11 अध्याय में, उनका leader था निमरोद और उसकी पत्नी का नाम सेमरामिस और उनके बेटा हुआ तमूज। ये फर्टिलिटी कल्ट है दुनिया का, पूरी दुनिया के धर्म निकले हैं, बाल और अश्विनी से निकले हैं, फर्टिलिटी कल्ट, स्त्री का प्रजनन अंग और पुरुष का प्रजनन अंग, यहां से दुनिया की सारी मूर्ति पूजाओं का जन्म हुआ है। इसकी बड़ी गहरी शिक्षा है, 7-8 घंटे की शिक्षा है इसके ऊपर और बहुत डीप है हिब्राइक पर्सपेक्टिव में, और कितने कल्चर की स्टडी करनी पड़ती है पूरी पर्सपेक्टिव को समझने के लिए कि क्या लिख। आपको मालूम बाइबल एक ऐसी अनूठी बुक है जो दुनिया के हर कल्चर्स के संग कनेक्ट होती है, सभ्यताओं संस्कृतियों के साथ, तो आपको उनका कल्चरल चीज़ों का अध्ययन करना पड़ता है, आर्कियोलॉजी समझनी पड़ती, विज्ञान है इसके अंदर, इसके अंदर हर चीज़ है कलाम के अंदर। हालेलुया। तो ये बना, लेट अस मेक नेम फॉर आवरसेल्व्स वाले यहोवा को ललकार रहे थे,
कि हम यहोवा को ललकारते हैं, ऊपर ऐसे अपने हाथ उठाए, हम अपने लिए लेट अस मेक अ सिटी फॉर अवरसेल्फ, अपने लिए शहर बनाएंगे, हम अपने लिए नाम करेंगे, शहर की जो चोटी आकाश से बातें करेगी। हालेलुया। सेल्फ में था, नाम बनाया। आपका मतलब नाम के लिए हिब्रू वर्ड क्या है? हिब्रू वर्ड है शेम। शेम का मतलब है हिब्रू में नाम। और मालूम आपको नाम का मतलब क्या? अथॉरिटी, पावर। ये अपनी अथॉरिटी बनाना चाह रहे थे, अपना पंथ बनाना चाह रहे थे, अपना धर्म बनाना चाह रहे थे, अपने लिए नाम करना। गॉड वॉजन देयर इन ऑल देयर एंडेवर्स। देन गॉड केम, ही कंफ्यूज देयर लैंग्वेज and he never let them build that. Now Peter is doing what? Peter is coming up with his own doctrine. Peter doesn't know that he is dealing with God incarnate in human body. The one whom Peter is saying, you broke the law, based upon Deuteronomy 20, verse number 19 and 20, he is word incarnate in human body. Wo khud kalam hai, khud kalma hai khuda ka jo uske aage khada hai. तो पीटर अपनी अथॉरिटी एस्टैब्लिश कर रहा है, अपनी डॉक्ट्रिन एस्टैब्लिश कर रहा है, यीशु मसीह के ऊपर दोष लगा रहा है कि तूने ट्री को किल कर दिया, मार दिया। तो यीशु मसीह क्या कहते हैं? यीशु मसीह कहते हैं, से टू दिस माउंटेन, ये जो घमंड का तेरे अंदर पहाड़ है, स्पीक टू इट। मिस्टर टीनू हीर जी, आई विल बी प्रेइंग फॉर यू एंड आई विल कॉल यू ऑल्सो। हालेलुया। बेबलोन का जो एटीट्यूड है, ये हमारे अंदर आता है, प्राइड का और घमंड का, अपने आप को ऊंचा करने का, अपने आप को दिखाने का कि मैं बहुत बड़ा पास्टर हूं, मैं दूसरों के जैसा नहीं हूं। जैसे एलिया को पापा डैडी कहते थे, वैसे मुझे भी कहो आप, मैं तो पिक्यूलियर हूं, मैं अलग हूं, बाकी तो 20 लोगों को प्रचार करते हैं, मैं 20,000 को करता हूं। मेरे पास तो पावर है, पुलिस की पावर भी है, इंसानों की भी है, और पॉलिटिकल पावर भी है। ये है बेबलोन, ये है बाबुल की नगरी का भरोसा। पत्रस के अंदर बेबलोनियन एटीट्यूड है। हालेलुया। प्रभु कहता है बी इट रिमूव्ड, ये पहाड़ टूट जा, उखड़ जा और समुन्दर के अंदर गिर जा। हालेलुया। आप पढ़िएगा जिर्मिया चैप्टर नंबर 50 एंड जिर्मिया चैप्टर नंबर 51। यहां पे दोनों अध्यायों में भविष्यवाणी की गई है, किसकी? बाबुल की नगरी के विनाश की। आपको मालूम दानियल 5 अध्याय, जशाया 13 और 14 और जशाया 44-45, इनके अंदर बाबुल के डिस्ट्रक्शन की, बाबुल की बर्बादी की पूरी पूरी तस्वीर खींची गई है, बाबुल की नगरी की। ये बाबुल इधर आता आपके अंदर, दिखावा, अपने आप को बहुत बड़े करके दिखाना, पापा डैडी बड़े बना के दिखाना, चीफ अपोस्टल, चीफ प्रॉफिट, मेजर माइनर, पता नहीं क्या क्या फैंसी टाइटल लोग लगाते हैं अपने नाम के आगे। भाइयों बहनों, आपके नाम के आगे क्या है इसका कोई मतलब नहीं, आपके नाम के पीछे क्या है। मरियम से आके गैब्रियल फरिश्ते ने कहा, दाउ शैल्ट कॉल हिम यहूशा, इसका नाम यहूशा रखना, मनुष्य को पापों की कैद से छुड़ाने वाला। यहोवा पिता ने उसके नाम के पीछे लगाया मसाया, यहूशा हा मश्याक। यीशु मसीह को टाइटल जमीन से नहीं मिला, यीशु मसीह को नाम भी स्वर्ग बोला, इसका नाम यहूशा रखना। अब नाम था इज़राइल में, बहुत लोगों का नाम था यहूशा। यीशु मसीह के नाम के पीछे उसको मुर्दों में से जिंदा करके यहोवा पिता ने वो नाम दिया जो सब नामों से श्रेष्ठ है, ताकि उसके नाम में हर घुटना झुके और हर जीव अंगीकार करे कि वही प्रभु है जो पाप पे, मौत पे, शैतान पे गालिब है, जो दुनिया का, कायनात का बनाने वाला और पूरी दुनिया का रिडीमर है, राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु, यहूदा के गोत्र का बब्बर शेर है, जिसके जैसा कोई नहीं है, जो अल्फा और ओमेगा है। उसके नाम के पीछे मसीह पिता ने जोड़ा है। आपके नाम के आगे क्या है? रेवरेंड डॉक्टर, आर्च बिशप, हिज होलीनेस फलाना ढिमका, पता नहीं कितने कितनी एंटाइटलमेंट है, इट डजेंट मैटर। आपके नाम के पीछे क्या है? पिता ने आपके नाम के पीछे स्वर्ग से क्या लगाया है? हालेलुया। तो प्रभु क्या, प्रभु क्या कहता है? प्रभु कहता है जशाया में 13-14 में और जशाया 44-45 में पूरे विनाश के विषय में गाता है। हालेलुया। और आपको मालूम जिर्मिया को प्रभु क्या कहता है? जिर्मिया नबी की पुस्तक पढ़िए, ये वचन
जिर्मिया नबी की पुस्तक 51, जिर्मिया 51 और उसकी 63 आयत पढ़ें। जर्माया 51 वर्स नंबर 63, वेरी वेरी पावरफुल वर्स। यहोवा परमेश्वर जिर्मिया को कहता है कि परमेश्वर की जो किताब है ना, व्यवस्था की किताब ले, और व्यवस्था की किताब के इर्द गिर्द रस्सी के साथ एक पत्थर बांध दे, और जा बाबुल में, बाबुल में जा, और बाबुल के अंदर जो दरिया बहता है यूफ्रेटस, फरात नदी, उस नदी के अंदर ये पत्थर के बांध के इस पुस्तक को, व्यवस्था की, फेंक दे पानी में। यहोवा परमेश्वर कहता है, पढ़ें जर्मिया 51 का 63, जर्माया 51:63, प्रभु कहता है जैसे वो पत्थर के साथ व्यवस्था की किताब पानी में डूब जाएगी, वैसे ही मैं बाबुल की नगरी को समुन्द्र में डुबो दूंगा। बैबलोन समुन्द्र में डूब जाएगा, 51:63, जैसे ये व्यवस्था की पोथी उस चट्टान के साथ जुड़ के भारापन होने से समुन्द्र में डूबेगी, वैसे बाबलोन, बाबुल की नगरी डूबेगी। कब भविष्यवाणी पूरी हुई जो जिर्मिया को दी यहोवा ने? प्रकाशित वाक्य 18 अध्याय पढ़े, बैबलोन की नगरी डूब गई समुन्द्र में। हालेलुया, डूब गई। और आपको मालूम लूका 8 में जो सुअर गिर रहे हैं वो भी यही चीज है, बाबुल की नगरी की पूजा है वो, बाबुल को समुन्द्र में। प्रभु कहता है अपने मन में शक मत कर, डाउट मत कर, इसे समुन्द्र में गिरा दे, गिरा दिया जाएगा। तो शक जो नहीं करना है, डाउट, शक मत कर, किस पे? यहोवा के कलाम पे। आपको मालूम डाउट के लिए शब्द क्या है जो यहां पे वर्ड डाउट आया? डाउट के लिए वर्ड है डियाकरिनो, वही शब्द जो मैंने आपको पहले बताया, डियाकरिनो, याद आपको? मैंने आपको बताया डियाकरिनो का मतलब 4:18 रोमियो की पत्री, एब्राहिम स्टैगर्ड नॉट ऑन द प्रॉमिस ऑफ गॉड, वो स्टैगर नहीं किया, तो वही वर्ड है यहाँ पे डियाकरिनो, स्टैगर का डियाकरिनो। तो सुने, डाउट का मतलब क्या है? डाउट का मतलब है परमेश्वर, डाउट का मतलब अनबिलीफ, अनबिलीफ का मतलब परमेश्वर को क्रोध दिलाना, परमेश्वर को क्रोध, ये सारे शब्द आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। इसका मतलब है स्टैगर करना, विश्वास में ढगमगा जाना, डोल जाना, डियाकरिनो, ये सब वर्ड आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। हालेलुया। और आपको मालूम इसी वर्ड का मतलब है यहोवा को क्रोध दिलाना, ऐसे इज़राइल ने यहोवा को क्रोध दिलाया, अनबिलीफ, डियाकरिनो, यही वर्ड है जज करना, डियाकरिनो का मतलब जज करना। तो अगर आप पढ़ेंगे ये क्या है, जब आप अपनी रीजनिंग के अनुसार, इधर आपकी जो सोचे हैं, जो आपके ख्याल हैं, उसके अनुसार डिसाइड करते हो, आप परमेश्वर के कलाम की ऐसी इंटरप्रिटेशन करते हो, आप कहते हो प्रभु इज़राइल का पाप क्या था? अनबिलीफ, नंबर्स 13:14 में लिखा है, उन्होंने अनबिलीफ से भर गए जब देखा कनान देश, वो भूल गए कि ये वो परमेश्वर है जो लाल समुन्द्र को फाड़ देता है, पलों में सुखा देता है उसकी, उसके बेस को, फिराउन की सेना को रथों और घोड़ों समेत मां समुद्र में डुबो देता है, ये वो परमेश्वर है जो आग का खंभा बन के उतरता है, जलाल का बादल बन के उतरता है, साम 78:25, वो स्वर्ग खोल के मन्ना बरसाता है, चट्टान को खोल के पानी पिलाता है, वो ओग बशान जैसे, आपको मालूम ओग जो 300 किलो का बेड था उसका जिसपे वो लेटता था, बाइबल के फाइंडिंग्स बताती है 18 फीट के करीब उसकी हाइट थी, 16 से 18 फीट, उस जायंट को यहोवा ने मार दिया, जायंटों के बीज को, नफालीमों के बीज को, दानवों के बीज का सफाया किया यहोवा परमेश्वर ने। तो भूल गए इज़राइल, वो अपने रीजनिंग, अपने अनुभव पे आप परमेश्वर को की तस्वीर बनाते हो, आई थिंक, मैं ये सोचता हूँ ऐसा है, उन्होंने अपनी आंख से देखा और उसके अनुसार फैसला लिया, और अविश्वास से भर गए, और प्रभु यहोवा ने दंड दे दिया उन्हें, प्रभु ने कसम खा ली, अब तुम नहीं मेरे वायदे की धरती में पहुंचोगे, आई विल नॉट लेट यू एंटर इन टू द लैंड ऑफ प्रॉमिस। हालेलुया, हालेलुया। डियाकरिनो, डियाकरिनो का मतलब हालेलुया। आप पढ़ेंगे पहला कुरिन्थियों 4:7, वहां पे यही वर्ड है, इंग्लिश में लिखा है हु मेड यू टू डिफर, हु और हु है गॉड, डिफर, डिफर के लिए वर्ड है डियाकरिनो, डियाकरिनो,
यहाँ पे अगर आप गौर से पढ़ेंगे, मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊँगा, पहला कुरिन्थियों 4:7-8 पढ़ें, यहाँ पे वी वर्ड डियाकरिनो है, जिसके लिए इंग्लिश में ट्रांसलेट किया डिफर। प्रेरित पौलुस बताता है यहाँ पे, अगर तुझे वरदान मिला गिटार बजाने का, अगर तुझे वरदान मिला मधुर आवाज में गाने का, अगर तुझे वरदान मिला अच्छा प्रचार करने का, अगर तुझे वरदान मिल गया अच्छा भोजन बना के लोगों को खिलाने का, वरदान मिल गया पायलट है गाड़ी प्लेन उड़ाने का, वरदान मिल गया बहुत सारी वेल्थ दी है गरीबों की सहायता करने का, कोई भी वरदान मिला, देखने में सुंदर है और गॉर्जियस है, कोई औरत है, प्रिटी है, पुरुष है, अच्छी पर्सनैलिटी है, तो प्रभु यहोवा कहता है इन चीज़ों पे तू घमंड क्यों करता है? गिटार बजाने का, गाने का, कोई भी टैलेंट है, कोई भी काम तू प्रभु के लिए कर रहा है, प्रेरित पौलुस कहता है कौन सी चीज़ है जो तू लेके आया माँ की कोख से? जो कुछ तेरे पास है क्या तुझे यहोवा ने नहीं दिया है? यू रिसीव्ड इट फ्रॉम गॉड, तूने ये सब कुछ परमेश्वर से ही पाया है, इसलिए हर चीज में परमेश्वर को ग्लोरीफाई कर, परमेश्वर को महिमा दे। किसी भी अपने तोड़े कोई अप्रिशिएट करे आपकी, आपके आगे बड़े बड़े बोल बोले, आपकी प्रशंसा करे, उस प्रशंसा को उठा के यीशु मसीह के चरणों पर रख दें। यीशु मसीह को मालूम लोग क्या कहते थे? यीशु मसीह को कहते थे तेरे जैसा कलाम कौन दे सकता है, अद्भुत है, अधिकार से कलाम देता है। यीशु मसीह कहता था मैं थोड़ा करता हूँ भाई, मेरा पिता मेरे अंदर से बोलता है। फिर यीशु मसीह को आके कहते थे इतने बड़े बड़े चमत्कार, इतने बड़े बड़े काम कोई नहीं कर सकता, हमने नहीं देखे आज तक। यीशु मसीह कहता मैं नहीं करता, मेरा पिता मुझ में होके ये काम करता है। लोग यीशु मसीह के चरणों पे जलाल रखते थे, यीशु मसीह उठा के पिता को दे देते थे। हालांकि यीशु मसीह तो डिजर्व करते हैं, यीशु मसीह तो खुद परमेश्वर हैं, लेकिन यीशु मसीह पृथ्वी पे एज अ मैन ऑपरेट कर रहे हैं, नॉट एज अ गॉड। हालेलुया। इसीलिए यीशु मसीह कहते हैं जो काम मैं करता हूँ तुम भी करोगे, बल्कि इससे बड़े बड़े काम भी करोगे। अगर यीशु मसीह ने अंधी आंखें खोली होती क्योंकि वो परमेश्वर था, यीशु मसीह ने मुर्दों को जलाया होता क्योंकि वो परमेश्वर है, लेकिन वो परमेश्वर के अधिकारों का इस्तेमाल नहीं कर रहा। फिलिप्पियों की पत्री 2 अध्याय पढ़िएगा, उसने परमेश्वर के अधिकारों को इस्तेमाल करना छोड़ दिया जब वो पृथ्वी पे आया है, वो एज अ मैन सब कुछ कर रहा है। प्रेरितों के काम 10:38 में लिखा है उसका स्रोत क्या है, उसकी शक्ति का, उसके पराक्रम का, बल का स्रोत क्या है, पवित्र आत्मा। प्रेरितों के काम 10:38 में लिखा कैसे यहोवा ने उसे पवित्र आत्मा से मसा किया, वो भलाई करता रहा और उन सबको जो दुष्ट आत्माओं के हाथ जकड़े थे छुड़ाता रहा, क्योंकि परमेश्वर उसके साथ था। यीशु मसीह की ऊर्जा का, शक्ति का, सामर्थ्य का स्रोत है पवित्र आत्मा। इसलिए यीशु मसीह कहता है ना जो काम मैं करता हूँ वो तुम भी करोगे, बल्कि मुझसे बड़े बड़े काम भी करोगे। हमारा रब्बी को कोई इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं है, वो इनसिक्योर नहीं है, वो कहता है मेरे से भी बड़े बड़े काम करो। अगर यीशु मसीह ने ये सारे अद्भुत काम इसलिए किए होते, अंधों को आंखें दी होती, कोढ़ियों को शुद्ध किया होता, लंगड़ों को चलाया होता, समुंदर की लहरों को डांटा होता, थोड़े से भोजन से हजारों को खिलाया होता, 4 दिन के मुर्दे को जिंदा किया होता, क्योंकि वो परमेश्वर था, तो हम तो नहीं ये काम कर सकते क्योंकि हम तो मनुष्य हैं। उसने मनुष्य होने के नाते ये सारे काम किए हैं। हालेलुया। आपको मालूम यकूब अपनी पत्री में, यकूब बहुत रेवोल्यूशनरी है, शायद मुझे बाद में कंटिन्यू करना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको कुछ वचन देता हूँ। यकूब की पत्री 2 अध्याय का एक वचन पढ़े। यकूब बात करता है रिस्पेक्ट ऑफ पर्संस। डियाकरिनो शब्द का मतलब क्या है? लोगों का चेहरा देख के उनका आदर करना। यकूब 2 अध्याय के पहले वचन में कहता है कोई अमीर आदमी आता है तुम्हारी चर्च में, 3-पीस सूट पहना है, बड़ा महंगा, बहुत महंगे जूते पहने हुए हैं और रोलेक्स की वॉच लगाई है, हैवी वॉलेट है उसके पास, आप उसे कहते प्लीज कम हियर, ओ प्लीज कम इन द फ्रंट, डीकन की सीट पे बैठे। आज के प्रचारी ऐसे ही करते हैं ना, फेमस प्रचारी जिन्हें लोगों को डायमंड गोल्डन पार्टनर बनाना होता है, अमीरों को खास जगह देते हैं, गरीबों को कहते हैं वो चौखट पे बैठ जाके। देखिए कितना सख्त कलाम यकूब लिख रहा है। यकूब इन्हीं को कह रहा है तुम्हारे दौलत को कीड़ा लग गया, खा गया, कीड़े खा गए तुमने जो कुछ इकट्ठा किया हुआ है। कहता है ये ग्रीक वर्ड है डियाकरिनो, तुम डियाकरिनो लोगों के वस्त्र देख के, लोगों की बाहरी दशा देख के लोगों को ट्रीट करते हो, उनके लिए विशेष प्रार्थनाएं करते हो, गरीबों के लिए समय नहीं है। बहुत भयंकर डंडा है स्वर्ग में, जजमेंट बहुत सीवियर है, मैं बता रहा हूँ। पत्रस लिखता है
कि जजमेंट शुरू होगी पादरियों से, प्रेरितों से। जितने बड़े बड़े टाइटल आप लगा रहे हो ना, सबसे पहले आप ही का नाम आएगा। बड़ी स्ट्रिक्ट जजमेंट है। पतरस कहता है यदि धर्मी बड़ी मुश्किल से बचेगा तो बाकियों का क्या हाल होगा। यहाँ पे क्या कहता है, क्या कहता है, वो कहता है कि तुम लोग लोगों को रिस्पेक्ट देते हो उनके कपड़े देख के, उनकी अंगूठी देख के, उनकी रोलेक्स की वॉच को देख के। तुम क्या करते हो, डिया करीनो करते हो। यू आर रिस्पेक्टर ऑफ पर्सन। तुम लोगों का पार्शियलिटी दिखाते हो। आपको मालूम है, एक वचन सुने, गॉड इज रिस्पेक्टर ऑफ पर्सन। यहोवा कर सकता है, यहोवा जिसे चाहे चुन सकता है, जिसे चाहे जितना फेवर दे सकता है। मैं नहीं कर सकता, ये यहोवा का राइट है। समझ रहे हैं आप, वो किसी को भी फेवर कर सकता है, वो रिस्पेक्टर ऑफ पर्सन हो सकता है। यहोवा का ये राइट है, हमारा नहीं है। याकूब 2:1 पढ़ें, याकूब 2:1-4 पढ़ें, क्या लिखता है वो। लोगों का आप चेहरा देख के बोलते हो, डिया करीनो, रिस्पेक्ट करते हो। और क्या कहता है, कहता है ये अपिस्टिस है, अपिस्टिस अविश्वास, क्योंकि वहां पे जो वर्ड यूज किया गया है ग्रीक भाषा में, सुन लीजिए, वो है प्रोस्पोलेम्पसे, प्रोस्पोलेम्पसे या प्रोसोलेम्पटे, प्रोसोलेम्पटे, प्रोसोलेम्पटे ग्रीक वर्ड याकूब यूज कर रहा है 2:4 में, याकूब 2:4 में। सुने इसका मतलब क्या है, प्रो ऑप्स, प्रो और ऑप्स और लेम्बानो, तीन शब्दों से बना है। प्रो ऑप्सो लेम्पटे ग्रीक वर्ड है, तीन वर्ड से बना, प्रो ऑप्स और लेम्बानो। प्रो का मतलब होता है, जैसे कहते हैं ना प्रो, आप उसके लिए हो, प्रो लाइफ, वो लोग हैं जो अबॉर्शन में विश्वास नहीं करते। प्रो अबॉर्शन वो लोग हैं जो बच्चों के अबॉर्शन में विश्वास करते हैं। प्रो फार्मर, हमारे देश में किसानों के हक में खड़े लोग, और प्रो फार्मर उन्हें बोलते हैं जो किसानों के हक में है। प्रो का मतलब टुवर्ड्स और फॉर, जिस चीज के लिए आप खड़े होते हो उस शब्द का मतलब होता है प्रो। और ऑप्स जो वर्ड है, यहीं से हमारा वर्ड निकला ऑप्टिक। ऑप्टिकल पता कौन होते हैं, जो चश्मे बनाते हैं, उन्हें ऑप्टिकल, ऑप्टिशियंस बोलते हैं, जो चश्मे बनाते हैं। चश्मे, ऑप्ट का मतलब होता है आपकी आंख का देखना, आपका विजन। लेकिन आपको मालूम ऑप्टिक, ऑप्टे वर्ड से क्या वर्ड निकलता है, विसाज। ये विसाज का मतलब होता है चेहरा। ये यशाया की किताब 53, विसाज वाज मार्ड मोर देन एनी अदर ह्यूमन बींग। यीशु मसीह का चेहरा इतना बदसूरत कर दिया गया था। ग्रीक वर्ड है, जो हिब्रू वर्ड है उसकी ट्रांसलेशन की गई है विसाज, रूप, चेहरा। विसाज का मतलब होता है विजन, देखना किसी चीज को, विसाज। प्रो लिए, विसाज का मतलब देखना, दर्शन, और लंबानों का मतलब है उसे पकड़ के रखना। तो इसका मतलब क्या है, आप उस चीज की तरफ जाते हो और उस चीज को पकड़ लेते हो जो चीज आप आंखों से देखते हो, जिसका मतलब जो बाहरी चीज आपको दिखाई देती है, अपीरेंस। क्या पढ़ा था हमने यूहन्ना 7:24 में, जजमेंट करनी है, राइचस जजमेंट करनी है, अपीरेंस देख के नहीं करनी। किसी के स्टेटस के लिहाज पे कोई बड़ा धनी है तो आपकी सेवकाई में बड़ी प्रोमिनेंट जगह मिलेगी उसको, आगे सोफा पे बैठेगा, लीडर होगा आपकी मिनिस्ट्री का, आपके अंग संग। जितने ये प्रीचर होते हैं अमीर अमीर लोग ही इनके अंग संग दिखाई देते हैं, गरीब नहीं होता कोई भी, क्योंकि गरीबों को उतना स्पिरिचुअली समझते नहीं है। याकूब बैंड बजा रहा है ऐसे झूठे पादरियों का। 2 अध्याय याकूब की पत्री पढ़ लीजिए। ये बाहर देख के, कपड़े देख के, रोलेक्स की घड़ी देख के, सोने की अंगूठी देख के क्या करते हैं, न्याय करते हैं। प्रोसलेम्पटियो जो वर्ड है, प्रोसलेम्पटियो, आपको मालूम यहीं से वर्ड निकलता है जिसका मतलब होता है सरफेस। ये देख रहे हैं आप, ये दीवार की सरफेस है, सरफेस को देखना। इस दीवार के पीछे क्या, वो दिखाई नहीं देता उन्हें, आउटवर्ड अपीयरेंस ओनली, बाहरी देख, बाहर देख के फैसला लेना। प्रभु ये कह रहा है कि बाहरी देख के जज मत कर, मत्ती 7:1 में, लेकिन जजमेंट कर, न्याय कर, कैसे, राइचसनेस में। तेरे को कलाम का स्टैंडर्ड दिया गया, पैमाना दिया गया, उस पैरामीटर से मेन चीजों को, ये नहीं मुंह पे टेप लगा ले, कान बंद कर ले और गलत चीज हो रही है बोल मत कुछ। ये कहाँ कलाम कहता है, कहाँ कहता है कलाम जज नॉट ऐसे। पढ़ें कलाम को होलिस्टिकली। रिस्पेक्टर ऑफ पर्सन मत बन, वो डिया करीनो है।
तो ये सब चीजें किससे मिली हुई हैं? परमेश्वर को क्रोध दिलाना, उसका मतलब अनबिलीफ, अनबिलीफ का मतलब डियाक्रिनो, डियाक्रिनो का मतलब स्टैगर कर जाना, विश्वास में डगमगा जाना, डियाक्रिनो का आगे मतलब रिस्पेक्टर ऑफ पर्सन। आगे मैंने आपको ये वर्ड दिखाया है प्रोसलेम्टो, प्रोसलेम्टाओ, ये जो ग्रीक वर्ड है इसका मतलब है सरफेस, बाहरी सतह। सतह के क्रिश्चियन है बहुत, बाहरी चीजों को देखते हैं। आप बाहर को देख के आगे बढ़ते हो, प्रोसलेम्टाओ। ये कहता है यकूब 2:4 में, तुम प्रोसलेम्टाओ करते हो, लोगों को बाहर से देख के उन्हें अच्छी अच्छी पदवियां देते हो। जो अमीर है उसको अपने बोर्ड के अंदर मेंबर बनाते हो, गरीब को नहीं पूछते, क्योंकि गरीब को आप अपनी लायबिलिटी समझते हो और अमीर को रिसोर्स समझते हो। तो प्रभु न्याय करेगा। 5 यकूब की पत्री पढ़ लो, कहता तुम्हारे सोने को कीड़ा लग गया। सोना एक इमोर्टल मेटल है, अविनाशी धात है सोना, लेकिन इसको भी कीड़ा लग गया है। आपको मालूम सैमुएल नाम का यहोवा का अद्भुत नबी, यहोवा परमेश्वर उसे कहाँ भेजता है? यहोवा परमेश्वर जस्सी के घर भेजता है कि मैंने जस्सी के बेटों में से एक चुन लिया। यहोवा बताता नहीं किसे चुना है। अब जस्सी के 7 बहुत तगड़े जवान बेटे हैं, वो शाऊल की आर्मी में है, लेकिन जस्सी का एक बेटा है जिसकी उम्र 20 से कम है, वो भेड़ें चराता है। तो सैमुएल जाता है, आपको मालूम नबी कैसे जाता है? नबी के पास रैम हॉर्न होता है, एक बड़ा सारा नरसिंगा होता है ना, जो उस नरसिंगे के अंदर तेल भरा होता है, 1 लीटर तेल आ जाए तो 1.5 लीटर, और वो निचली साइड से बंद होता है, जो उसकी ऊपर की साइड होती है उसमें मोम डाली जाती है, जो शहद के छत्ते में से निकलती है वो डाल के उसे बंद कर लिया जाता है। 1.5 लीटर ऑलिव ऑयल होता है, उसको अपने थैले में डाल के नबी जाता है। नबी सैमुएल यहोवा का बंदा है, तो बोलता तेरे एक बेटे को खुदा ने चुना है। तो जस्सी कहता है इलियाब होगा, बहुत लंबा चौड़ा है, बड़ा सुंदर है देखने में, बड़ी पोजीशन पे है शाऊल की फौज में, उसे चुना होगा राजा के लिए। तो यहोवा ने पहले भी तो एक लंबा चुना है, उसने क्या क्या कर लिया उसने, शाऊल ने, वो यहोवा का दिल दुखाया उसने, यहोवा को क्रोध दिलाया उसने। तो 7 बेटे आते हैं आगे उसके, 7 बार यहोवा मना कर देता है। सैमुएल को भी सबक सिखाया जा रहा है। आपको मालूम सैमुएल को कैसे पता लगता है कि यहोवा ने नहीं चुना? जब वो आता है ना, वो ऐसे झुकता है नबी के आगे, नबी वो हॉर्न को निकालता है, एक लंबा सा हॉर्न होता है रैम हॉर्न, उसके अंदर ऑयल भरा हुआ जैतून का, उसके इधर मोम लगी हुई है, इतनी थिक मोम है, वो यूं टेढ़ा करता मोम वाली साइड को, अगर स्वर्ग से आग आके मोम को पिघला देगी तो तेल पूरे का पूरा 1.5 लीटर उसके बदन को भिगो देगा। 7 आग नहीं आई। तो वो पूछता कोई और बेटा है? तो जस्सी सोचता ओहो हो, तो छोटा सा बच्चा है भाई। आपको मालूम वो फौज में क्यों नहीं गया? क्योंकि 20 का जवान, गिनती की पुस्तक में लिखा है, फौज में जा सकता था, तो उसे छोटा सा काम दिया गया भेड़ी चलाने का। तो जब वो आता है तो जस्सी का आखिरी बेटा दाऊद, सैमुअल सिंह निकाल के स्वर्ग से आग आती है और मोम को पिघला देती है, दाऊद पूरे का पूरा तर बतर हो जाता है जैतून के तेल में। आपको मालूम अभिषेक कौन करता है? लोग बंदों के अभिषेक के पीछे बहुत जाते हैं। अफ्रीका में तो बहुत बड़ा ट्रेंड है कि मौजी में वो मेरा स्पिरिचुअल फादर है, वो मेरा फलाना, ये स्पिरिचुअल फादर की कोई इतनी अहमियत नहीं है। इस कलाम को पढ़ें, सुनें, देखें क्या लिखा है। अभिषेक यहोवा की ओर से आता है। अब बंदों की लिनेज, बंदों की पोस्टेरिटी, बंदों के संग जुड़ते हैं जी, वो मेरा स्पिरिचुअल फादर है, वो मेरा, जो ऊपर तेरा डैडी बैठा है उसके संग तो तेरा रिश्ता भी नहीं है, उसे तो तू जानता भी नहीं है, वो सब बापों का बाप है यहोवा, वो है मेरी अथॉरिटी, या मेरे बाप इसहाक का बाप, मेरे बाप यकूब का बाप, हालेलुया। तो आउटवर्ड अपीरेंस नहीं देखना है, हालेलुया। 7:1 में लिखा ना, जज नॉट दैट ई बी नॉट जज। समझ गया अब आप पूरा क्या है कलाम? जज करना है राइचसनेस में, कलाम की रोशनी में, जज करना है खुदा के कलाम की इंटेग्रिटी में, हालेलुया। खुदावन जी, ये कलाम तेरे लोगों के दिल की गहराई में बैठे, तेरे सच्चे कलाम को लोग जाने,
तेरे सच्चे कलाम के आधार पे अपने जीवन की बुनियाद बनाएं, अपनी कल्पनाओं अपनी सोचों के अनुसार या जो इंटरनेट पे पढ़ते हैं या किसी की कमेंट्री पढ़ते हैं उसके लिहाज से नहीं, तेरा सच्चा कलाम खून के साए के नीचे इस कलाम को लाता हूँ। बरकत दे एक एक जन को यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। हालेलुया। इस सीरीज़ को मैं और आगे बढ़ाऊंगा, हम और आगे अध्ययन करेंगे। प्रभु यीशु मसीह आपको आशीष दे। जय मसीह।